हेलो मित्रों मैं हूं हूँ मांगू किया आज मैं आपको बात करने वाला हूं, टेरा हर्ट्स केयर डी एस के, के टेस्टी के बारे में कि इसके रिजल्ट कैसे हैं तो इसका मैंने आपको पहले जूम में बताया कि प्रो, प्रोडक्ट कैसे है इसका बिजनेस कैसा है तो इसके बारे में आपको रिजल्ट कैसा है ये भी जानना जरूरी है तो इसके बारे में मैं अभी बात करता हूँ आपको कि इससे हमने लिए हुए रिजल्ट कैसे है तो ए थेरापी जो है वो हम एनिमल को भी दे सकते हैं है। ये जो बिलाड़ी है वो एक गॉड गिफ्ट है तो कोई अच्छी काम की चीज नहीं है तो वो एक्सेप्ट नहीं करते लेकिन उसको भी ये थेरापी मजा आ रहा है राइट तो आप किसी को भी दे सकते हो थेरापी और ये लेडीज को मुंह में पूरा स्टॉक आया हुआ था दो वीक की ये बाजू में लेडीज है उसको शुगर रहता था डायबिटीज 201 पे उसको थेरापी एक एक थेरापी दी दस मिनट की तो उसको 150 पे 85 पे आ गया मतलब कि सोलह पॉइंट एक ही सीटिंग में उसकी कम हो गई शुगर ये दूसरा शुगर की मैं बात करूं तो ये 16 10 2023 20 को लिया हुआ रिपोर्ट है उसकी शुगर के आ रही थी 352 राइट उसको हमने इसकी थेरेपी स्टार्ट की थेरा हर्ट थेरापी, तो उसकी 26 तारीख को हमने फिर से रिपोर्ट निकाली तो 10 पॉइंट ही कम हुआ और उसको थेरापी स्टार्ट रखी तो 16 दिन बाद 16 नहीं सॉरी 24 दिन बाद उसको 100 पॉइंट कम हुई डायबिटीज मतलब कि ये थेरेपी जो है और 10 दिन में आपको बॉडी को मेंटेन करेंगे उसके बाद उसको रिलैक्स करना स्टार्ट करेंगे तो कोई भी डिजीज है तो दस दिन में आपको थोड़ा सा रिलैक्स मिलेगा लेकिन कोई रिपोर्ट आएगा उसमें कोई डिफरेंट दि, आपको नहीं देखेगा राइट और ये हमारे एक सूरत के अंकल है उसकी मैं बात करूं तो उसको पूरा पैरालिसिस हुआ था जो एक अंक पूरा देखिए आप पूरा खींचना पड़ता है ऐसे चल नहीं पाते और दो लोग को उसको पकड़ना पड़ता है इसको डॉक्टर ने मना किया था कि ये अब रिकवर नहीं हो सकता है क्योंकि पैरालिसिस की कोई दवाई है नहीं राइट तो इसको हमने इसकी थेरापी स्टार्ट की तो देख सकते हो मित्रों के पच्चीस दिन बाद वो अंकल अपने आप चल पा रहे हैं मतलब किसी को पकड़ने की जरूरत नहीं है और उसका पैर जो है वो उठ रहा है अपने आप तो ऐसे रिजल्ट हमने ली हुई है आज की तारीख में वो अंकल जो है वो ना ही कोई पकड़ रहा है उसको और उस अपना काम वो खुद अपने आप कर सकते हैं और बाहर बैठने का है अपने फ्रेंड्स के साथ जाना है तो वो खुद जा सकते हैं आगे मैं बात करूं ये हमारे एक फ्रेंड है मित्र है गोविंद भाई करके उसको मुंह के भाग में पैरालिसिस हुआ था मीन्स कि उसको जो हवा भरी जाए मुंह में तो एक साइड से हवा निकल जाती है आंख अपनी बंद करे तो एक साइड से पूरी क्रॉस हो जाती है और बंद नहीं होती है और मुंह खोलते हैं तो नीचे से वो साइड हो जाता है उसको हमने थेरापी स्टार्ट की तो चौदह दिन में उसको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिल चुका है देखिए आप राइट क्योंकि इसको जब ये दिक्कत आई तब उसने तुरंत ही इसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट की थी तो उसको चौदह दिन में सब रिलैक्स हो गया है राइट हंड्रेड परसेंट ये एक यूपी के लड़का है उसको जो वो कमर के नीचे से पाव अपना वर्क नहीं कर पाता है सही से देखिए आप पकड़ना पड़ता है और वो चल नहीं पाता है उसको हमने इसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट की तो तीस दिन बाद आप देखिए वो अपने आप चलने लगा है मतलब वो उसको ज्यादा ऐसे पकड़ने की जरूरत नहीं है देखो अपने आप चल रहा है राइट right? तो ऐसे रिजल्ट दे रहा है एक अंकल है जो चल नहीं पाते थे उसको घुटन का प्रॉब्लम था और कमर में दर्द था देखिए आप खड़े नहीं पा रहे हो पा रहे वो अंकल चलने में उसको दिक्कत आ रही थी देखिए आप और साइड में मैं दूसरा वीडियो स्टार्ट करता हूँ क्योंकि ये थोड़ा बड़ा है इसलिए ये अंकल जो है उसको हाथ ऐसे ऊपर करना है तो नहीं होता था उसको दिक्कत होती थी राइट तो इसको भी थेरापी हमने स्टार्ट की तो दोनों हाथ देखिए आप कितना उठ पा रहा है ज्यादा वो ऐसे अपने सब ताकत लगाते तब वो थोड़ा सा उठ रहा है राइट ये वीडियो में थोड़ी कट करता हूं आपको पीछे का वीडियो दिखाता हूं देखिए आप वो अंकल के अंकल कैसे अब चल पा रहे हैं सिर्फ इसको 20 दिन ही थेरापी दी है राइट तो ऐसे रिजल्ट ये थेरापी दे चुकी है और देती है ये अंकल का जो हाथ नहीं उठा पा रहे थे वो आप, आप देख सकते हो उसको अठारह दिन थेरेपी दी गई तो उसमें क्या डिफरेंट आया देखो आप तो इतना सा नहीं उठ पा रहा था वो भी पूरे अंतर सब जगह उठा पा रहे राइट तो ऐसी रिजल्ट थेरेपी दे रही है और बहुत अच्छी है आगे मैं थोड़ी बात करता हूँ तो एक लेडीज है जिसको वो अपने कान आते हैं ना उसके पीछे की नस सूख रही थी तो डॉक्टर ने बोला कि इसको ऑपरेशन करना पड़ेगा लेकिन इसने क्या किया ये डिवाइस के बारे में उसको मालूम पड़ा तो उसने थेरापी स्टार्ट की तो सिर्फ बड़े मशीन की दो ही थेरापी उसने ए, ली है और उसकी जो वैंस है वो क्लीन हो चुके हैं और आज की तारीख में उसको ऑपरेशन नहीं करवाना पड़ा है राइट और आगे बात करता हूँ ये यूपी के अंकल है जिसको पार्किंगशन का प्रॉब्लम था वो पंपा जिसको बोलते हैं ना उम्र के हिसाब से वो बॉडी वाइब्रेट होने लगती है वो अंकल चल नहीं पाते हैं, उसको माइंड की कोई काम नहीं कर रहा था आखिरी पे क्योंकि उसकी स्थिति आप देख सकते वो डाइपर पे है राइट? तो इसको हमने थेरापी स्टार्ट की तो उसको पंद्रह दिन में इतना रिलैक्स हुआ देखो और उसको कंटिन्यू थेरापी स्टार्ट श्टार, रखे, तो ढाई महीने में वो अंकल अपने आप बिना स्टैंड के चल पाते हैं देख सकते हो आप राइट तो इतना जबरदस्त रिजल्ट ये थेरापी दे रही है ये अंकल को भी डॉक्टर ने ऐसा बोला था अभी रिकवरी नहीं हो सकती क्योंकि पार्किंग के कोई दवाई नहीं है राइट तो इसमें भी ये बढ़िया रिजल्ट दे रहा है और मैं अगर आगे बात करूं तो ये एक हस्बैंड काका है जिसको पाव की दिक्कत थी एक मिनट हा वो तो चल नहीं पाते थे उसको पाव में दर्द था लेकिन उसको दिन दी, दी तो आप देख सकते हैं उसका पाव कैसे मूवमेंट कर रहा है राइट तो जबरदस्त रिजल्ट दे रही है वो तो ये राजकोट की लेडीज है उसकी मैं बात करू ઇન્ફેક્શન થયું હતું તો આ ઇન્ફેક્શન એટલું બધું હતું કે હું સુતાં સુતાં પણ મારે હલી નહોતું શકાતું એક પડખું ફરવું હોય તો પણ મને બહુ તકલીફ પડતી હતી છેલ્લા એક મહિનાથી મેં આઈના હાર્ટ થેરાપી દ્વારા લીધેલ છે જેના લીધે હવે મને આ દુખાવામાં ઘણો બધી રાહત છે અને હવે એક મહિનાની અંદર જ હું ઊભા થઈને મારું રૂટીન વર્ક છે એ કરી શકું છું જે કંઈ મારું જે પોતાના ચાર્ટ ઉપરનું વર્ક છે એ હું કરી શકું છું રસોડામાં रसोई पर करी सकू छु तेरा अर्थ थी रहा है कि आप तो बोलो देख सकते हैं जो गुजराती है उसको मालूम पड़ गया होगा कि ये जो लेडी है उसको कमर में इन्फेक्शन हुआ था और अपना काम नहीं कर रही थी सोते हुए भी उसको फिरना है तो वो नहीं फिर पाती लेकिन इसने ये थेरेपी एक महीना यूज की तो एक महीने में उसको काफी सारा रिजल्ट मिला है और वो अपना काम खुद अपने आप कर सकती है और रसोई भी बना सकती है आगे एक बात करूं तो इसको पूरे यहाँ के भाग में पूरे लोही की गाठ हो चुकी थी उसमें ये थेरापी स्टार्ट की तो उसको डेढ़ महीने में पूरा वो क्लियर हो चुका है कोई तो तो भी ऑपरेशन के बिना सिर्फ तो इसकी फ्रिक्वेंसी ली है देखियो आप राइट right. तो ये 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 कोई भी प्रॉब्लम है है उसमें ये वर्क करती है। ये अंकल को सिर पे बाल नहीं थे तो इसमें बाल भी आने लगे हैं क्योंकि इसका अगर आपका रूट कोस जिंदा है अपने जो जड़ एक्टिव है तो फिर से डिवाइस बाल भी ला सकती है लेकिन इसमें आपकी जड़ के ऊपर डिपेंड करता है ये सब में आएगा ऐसा कोई गारंटी नहीं है ये गैंगरिंग बोलते हैं जिसको शुगर का कोई प्रॉब्लम है उसको ये दिक्कत आती है डॉक्टर ने इसका पूरा पाव काटने को बोला था लेकिन क्या हुआ इसने स्टार्ट इस की तो इसका 20 दिन में ही पूरा रिकवर होना स्टार्ट हो चुका है उसकी दो उंगली ही काटनी पड़ी क्यों क्योंकि वो पूरी फेल हो चुकी है राइट तो दो उंगली काटने के बाद हुआ क्या तो उसको रिकवरी होने स्टार्ट हो गई आगे नहीं बढ़ा वरना क्या होता है इसमें कि आप कटवाते तो हो फिर वहां से आगे प्रॉब्लम बढ़ता है लेकिन इसमें जो देखिए आप पीछे का भाग पूरा ब्लैक हो चुका था वो भी रिवर्स हो गया है राइट स्किन का कोई भी डिजीज है अपने आप देखो धाधर है से खरजवा गैंगरिंग मुंदरी सफेद डाग है किसी को उसमें जबरदस्त रिजल्ट एक थेरापी दे रही है तो हमने लिए हुए रिजल्ट आपको थोड़ा शेयर करता हूं अगर आपका कोई लेडीज को अपना ब्यूटी में यूज करना है तो उसका ग्लो भी बढ़ता है इससे कोई भी डार्क सर्कल है अपने फेस पे तो वो भी निकल जाता है राइट और स्किन लूज हो गई है तो वो भी नॉर्मली इससे टाइट हो सकती है किसी को भी सफेद डार्क है जिसे हम गुजराती में कोट बोलते हैं राइट वो भी एक ये रिकवर करता है लेकिन इसमें भी कोई गारंटी नहीं कितने टाइम में रिकवर हो सकता है और हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है क्या किसी को अपने जन्म से है किसी को कोई आड़सर से हुआ है तो उसकी उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितने टाइम में ये मिटेगा राइट ये खरजवा बोलते हैं बाईस साल से भाई को प्रॉब्लम थी खरजवा की ले, लेकिन कोई दवाई कोई डॉक्टर बाकी नहीं रखा है उसने सब ट्राई कर लिया लेकिन इसने इसकी थेरापी स्टार्ट की तो 20 दिन में आप नीचे का फोटो देख सकते हो ऊपर की जो है वो पूरी बदलने लगी और तीन महीने कंटिन्यू इसने थेरापी की तो वो सब मिट गया आज की तारीख में उसको अपने क्लीन है ये धाधर का प्रॉब्लम है वो पूरे पीछे के भाग में में थे राइट तो इसको थेरापी स्टार्ट की तो ढाई महीने में उसको में से धाधर का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है सोरियासिस बोलते हैं इसको ये दस बारह साल से इसको प्रॉब्लम था विनोद भाई करके है गुजरात से उसने ये थेरापी स्टार्ट की तो पंद्रह दिन में उसको रिलैक्स हुआ और उसमें जो खुजली आती है उसमें रिलैक्स हुआ तो उसने थेरापी कंटिन्यू रखी तो साढ़े तीन महीने में वो आप देख सकते हो नाइनटी फाइव परसेंट उसको रिजल्ट मिला है राइट वेरिकोजेन का किसी को प्रॉब्लम है कोई वैस में तो वो भी एक नॉर्मल करती है दो महीने में इतनी रिकवरी आई है किसी को वो चर्बी की गाठ है तो उसमें भी यह रिकवर करता है ऊपर देख सकते हो पंद्रह दिन में तीस टका उसकी पिघली गाठ और नीचे में एक महीने में सॉल्व हो चुके हैं राइट आगे मैं बात करूं तो किसी को थायराइड की प्रॉब्लम है तो ये है छब्बीस पॉइंट उन्तीस पे है राइट उसको थेरापी स्टार्ट की तो सत्रह पॉइंट चालीस पे आ गया तीन महीने में

चर्बी का भाग है तो उसको ये रिलैक्स करेगा और हमारे बॉडी को नॉर्मल बनाएगा राइट किसी को सुझाव है पाव में तो वो भी ये नॉर्मल करता है किसी को गाठ है तो वो भी मैंने आप आगे बताया राइट ये पूरे सिक्सटी वन ईयर के लेडी है जिसको पैरालिसिस और वो डायलिसिस का प्रॉब्लम था जिसको ये थेरापी स्टार्ट की तो इसके पहले उसका क्रिएटेन था छ और इसमें ब्लड में यूरिक आ रहा था एक किसको एक महीने थेरापी दी तो उसका क्रिएटेन हुआ थी, तीन पॉइंट तीन और उसका यूरिक आया तैतालीस मतलब उसको रिवर्स होना स्टार्ट हो गया एक महीने में राइट और हैदराबाद के हैं दोनों बंदे इसका आ सात पॉइंट अठार और थेरापी के बाद उसका चार पॉइंट इकतालीस में कन्वर्ट हुआ और दूसरे का आ रहा था आठ पॉइंट दो वो थेरापी के बाद दो पॉइंट आठ में कन्वर्ट हुआ मतलब ये सब मैंने रिजल्ट आपको दिखाए शेयर किए वो सब दिख जो दिखित रिजल्ट है उसका मैंने आपको टेस्टिमोनियल दिया जो नहीं देख सकते तो तो आपको मैं फुट, तो आपको मैं ऐसे पिक दिखाऊंगा आइडिया नहीं आएगा जैसे मैं खुद की बात करूं तो मुझे दोनों आंखों में चार चार नंबर थे पांच नंबर राइट तो इसकी मैंने थेरापी स्टार्ट की तो पूरे छह महीने इसकी थेरापी ली तो आज की तारीख में मुझे आंखों आखो, पे चश्मा नहीं है और नंबर भी नहीं है राइट तो ऐसे कहीं सारे रिजल्ट है तो आप देख सकते हो आपको क्या प्रॉब्लम है और कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके लिए ये डिवाइस बेस्ट है क्योंकि आने वाले सालों में हमको दिक्कत तो आने वाली ही है तो ये दिक्कत आने नहीं देता है राइट तो थैंक यू धन्यवाद